इसकी मदद से समझते हैं कि यह धमाका क्यों हुआ। सबसे पहले सेफ्टी गेयर। अभी कॉस्टिक सोडा और एल्यूमिनियम इस कोनिकल फ्लास्क में डालते हैं। हमने इसमें कॉस्टिक सोडा डाला। कॉस्टिक सोडा, जिसको सोडियम हाइड्रोक्साइड भी कहते हैं, एक स्ट्रॉन्ग बेस है। और एल्यूमिनियम मेटल, दोनों का रिएक्शन से क्या होने वाला ये देखते हैं। ध्यान से देखो क्या हो रहा है। कॉस्टिक सोडा, सोडियम हाइड्रोक्साइड और एल्यूमिनियम मेटल दोनों रिएक्ट कर रहे हैं और हाइड्रोजन गैस दे रहा है। उस हाइड्रोजन गैस की वजह से यह बलून फूल रहा है। अभी ट्राई करते हैं एक बड़ी बलून से। अब होगा धमाका। देखिए क्या होने वाला है। इसको मैं आग से जलाता हूं। थोड़ा ध्यान से देखिए, दूर से करते हैं। तो कैसा लगा धमाका? हाइड्रोजन गैस एक हाईली फ्लेमेबल गैस है, इसीलिए ये आग पकड़ लिया।